नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक प्रिंटर आया है HP M1005 जिसमें बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है। साथ ही पेपर पिकअप ऑन करने में भी प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, आपको आवाज़ सुनाता हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरह की इसमें आवाज़ आ रही है। तो चलिए इसे चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस साइड एक छोटा सा गियर रहता है जिसे मोटर गियर बोलते हैं। तो इस गियर को हम सबसे पहले चेक करेंगे। तो इस गियर की कंडीशन हमें अच्छी दिख रही है, तो इस गियर की प्रॉब्लम नहीं लगती है। और साथ ही पीछे बैक असेंबली में जो गियर रहते हैं उनकी भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले हम बैक असेंबली और चेक करते हैं खोल के। तो देखिए दोस्तों, ये हमने ओपन कर लिया है पीछे बैक असेंबली को। इन दोनों गियर को घुमा के देखेंगे। ये गियर हमें बहुत टाइट लग रहे हैं। तो बैक असेंबली को सबसे पहले चेक करेंगे, इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है। देखिए दोस्तों, इसमें कुछ फंसा हुआ है, यहाँ पे लग रहा है, जिसके कारण ये मूव नहीं कर पा रही है। इस वजह से बहुत तेज़ आवाज़ आ रही है गियर अटकने के कारण। तो इसे निकालेंगे सबसे पहले हम। इसको बहुत आसानी से निकालिए, क्योंकि इसमें जो बैक असेंबली के जो गियर वगैरह रहते हैं, पिकअप रोलर रहती है ऐसे, वो ख़राब हो सकता है। बिल्कुल आसानी से इसको निकालिए। ये जो है अक्सर हमारे पेपर पिकअप करता है प्रिंटर, उसके साथ में ऊपर चला जाता है और फंस जाता है। इस तरह की कई चीज़ें, जैसे ये पत्ती इसमें फंसी हुई थी, ये हमने निकाल दिया है। देखो, अब हमारा गियर भी आसानी से मूव कर रहा है पूरी तरह से। चलिए इसको असेंबल करते हैं और चेक करते हैं।
तो दोस्तों अब इसे चेक करते हैं। देखिए प्रिंटर में आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। इसमें एक कॉपी निकाल कर चेक करते हैं। तो देखिए पेपर भी हमारा इसमें पिकअप हो चुका है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों इस प्रकार के टेक्निकल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि इस तरह की जानकारी आप तक पहुंच सके। थैंक यू।